क्या आप जानते हैं आपकी रसोई में पड़ी ये सस्ती सी चीज दिल की बीमारी और कैंसर से भी बचा सकती है। तो क्या है वो सस्ती सी चीज, चलिए जानते हैं। तो इसे कहते हैं अलसी। डॉक्टर ओम मूर्ति अनिल इसे सुपर फूड मानते हैं। इसमें है प्रोटीन, फाइबर और ओमेगा 3 का जबरदस्त कॉम्बो। ये घटाती है खराब कोलेस्ट्रॉल और कंट्रोल करती है ब्लड प्रेशर व शुगर। अलसी में मौजूद गिलनाशक जो कि कैंसर के खतरे को भी कम करते हैं और ये पाचन को इतना दुरुस्त करती है कि कब्ज जैसी दिक्कत दूर हो जाती है। अब इसे खाए कैसे? तो देखिए, इसे कच्चा मत खाइए, इसे हल्की आंच पर भूनकर पीस लीजिए और रोज 1 से 2 चम्मच खाइए। चाहे तो आप खिचड़ी में डालें या चटनी बनाकर दाल चावल के साथ खाइए। तो अब बताइए, क्या आप भी इस सस्ते और चमत्कारी सुपर फूड को अपनी डाइट में शामिल करेंगे?